सी आई विल शो ए स्ट्रेंज प्लांट। ये इसका मुंह सांप की तरह है और अंदर से जीभ भी निकल रही है। देखो हाउ फैसिनेटिंग। इसका नाम लिटरेचर में कुछ नाक करके तो होगा। इट्स लाइक कोबरा मैन, अ कोबरा विद अ रेज्ड हुड एंड टंग स्टिकिंग आउट। हाउ ब्यूटीफुल। बाद में घर जाके मैंने इसके बारे में पता किया तो पता चला इसको बोलते हैं अरिसाइमा और इसका दूसरा नाम कोबरा लिली भी है। तो जो आप ये स्पेसिफिक जो प्लांट सामने देख रहे हो ये हिमालयन कोबरा लिली है जो कि हिमालयन रीजन में पाया जाता है। और मुझे कहाँ मिला ये? शिमला के पहाड़ों में।